दोस्तों अगर आपके डिवाइस में यहाँ पर इन्फिनिक्स का डिवाइस है, मेरे पास नोट 30, और आपके पास इन्फिनिक्स का कोई भी डिवाइस हो या फिर और किसी कंपनी का भी डिवाइस हो, अगर इसकी यहाँ पर स्पीकर जो इसका है उसकी वॉल्यूम यहाँ पर लो है, यानी कि आवाज़ कम आ रही है जब से आपने अपडेट किया है, तो यहाँ पर कैसे इसकी जो आवाज़ है उसको आप इंक्रीज़ कर सकते हो। इसमें स्टीरियो स्पीकर है, एक ऊपर है एक नीचे है, और 030 में भी सेम है शायद। ओके, तो इनकी आवाज़ कम है जबकि डबल स्पीकर है। और कोई भी डिवाइस हो आपके पास, चाहे सिंगल स्पीकर ही क्यों ना हो, तो उसको कैसे कर सकते हो आप सही। देखो पहली मैं चीज़ें बताता हूँ यहाँ पर इसके अंदर की कुछ टेक्निकल चीज़ें। देखो जैसे कि मैं ये आपको सुना कर दिखाता हूँ, ये वारियो सॉन्ग जो कि NCS का है। तो पहले हम इसको यूट्यूब में बजाते हैं, देखते हैं आवाज़ कितनी रहती है। मैं अपने मोबाइल को यहीं पर रखूँगा जहाँ पर है, आप अंदाज़ा लगाओ। मैंने फुल आवाज़ कर रखी है। अब मैं यहाँ पर अपने म्यूज़िक ऐप में बजाता हूँ, जो कि अंदर से यूट्यूब से ना हो करके, तो यहाँ से बजाता हूँ। तो कुछ फ़र्क आपको लगा? थोड़ा तो फ़र्क है दोस्तों, देखो मानना पड़ेगा। देखो जो हमारा म्यूज़िक का एप्लीकेशन है खुद का, अंदर से जो ऑफलाइन म्यूज़िक हम बजाते हैं, स्पॉटिफाई को भी हटा दो, जो ऑफलाइन म्यूज़िक का जो एप्लीकेशन है इसमें ज़्यादा आवाज़ आती है। ओके, पहली बात मैंने आपको बता दी, इसमें ज़्यादा आवाज़ आती है, इसमें आप बजाओगे। और अदर जो एप्लीकेशन है उनमें आवाज़ कम आती है। ओके, अब देखो यहाँ पर जाना है आपको सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है नीचे साउंड एंड वाइब्रेशन में। ये टेक्निकल मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर जाना है आपको DTS साउंड में। DTS साउंड में हम चले गए। अब यहाँ पर जाने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखते हैं। देखो मैं इसको ऑन कर देता हूँ। अब देखो इसमें अलग अलग आपको आवाज़ आएगी। म्यूज़िक की करता हूँ, वीडियो गेम सब करूँगा। देखो अलग अलग यहाँ पर आवाज़ हो रही है। तो म्यूज़िक वाले पे ज़्यादा आवाज़ है। ओके, म्यूज़िक और स्मार्ट दोनों सेम है। देखो तो आपको ये म्यूज़िक पर रखना है, जो भी आपको अच्छा लगे उसी को कर सकते हो आप, ठीक है। नहीं जाना है यूज़ म्यूज़िक साउंड पर। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलते हैं 3-4, बहुत से ऑप्शन मिलते हैं इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर देखो बेस वाला है, ये कर दिया हमने, बेस आएगी। देखो ज़्यादा बेस आ रही है, ठीक है, थोड़ी आ रही है। नीचे वोकल्स, ट्रिबल, मैंने सब कुछ ऑन कर दिया। ओके, थोड़ा पीछे करता हूँ। अब मैं यहाँ पर करता हूँ इसको इन फ्रंट। देखो आवाज़ चेंज हुई, ट्रेडिशनल चेंज हुई आवाज़। देखो वाइड, ट्रेडिशनल में ज़्यादा वॉइस है, ज़्यादा आवाज़ है। बेस बंद करता हूँ, मैंने तीनों बंद कर दिए हैं। आप अपने हिसाब से इनको एडजस्ट कर सकते हो, समझ गए। तो यहाँ से एडजस्ट आप इसको कर सकते हो। इसको बंद कर देता हूँ, जिससे कि आपका यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर आपका साउंड इंक्रीज़ होगा, समझ गए। तो जो भी आपके स्पीकर वगैरह हैं वो यहाँ पर ज़्यादा बजेंगे। जो खुद की एप्लीकेशन है उससे बजाओ, और जो मैंने सेटिंग बताई है आप वहाँ से जा कर के अपने हिसाब से सेटिंग कर सकते हो, जिसमें आपको ज़्यादा आवाज़ आ रही होगी। ओके, ये कर सकते हो आप।
ओके, ये पॉइंट मैंने आपको बता दिया। सेकंड यहाँ पर क्या करना है आपको, सेकंड जो है वैसे वो फर्स्ट में होना चाहिए। जो हमारे स्पीकर है, देखो ये वाला स्पीकर है यहाँ पर, आपको इसको क्लीन करना है यहाँ पर सुई से, सुई वगैरह धागे वाली सुई से आप इसको यहाँ से क्लीन कर देना, ठीक है। देखो दिखाता हूँ मैं यहाँ पर, कुछ फ़ोटो भी लगा देता हूँ जो कि गंदे रहते हैं दोस्तों ये, ठीक है, गंदे होते हैं ये। फ्लैश लाइट जलाता हूँ तो मैंने आपको दिखा दिया, यहाँ पर स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे ऐसे गंदे रहते हैं ये स्पीकर, ठीक है, जो कि माइक्रो कैमरा से मैंने यहाँ पर ये शॉट लिए हैं कुछ इसके। तो ये आपको सुई से क्लीन करना है इसको, ओके। क्लीन आपका हो जाएगा तो ये सही हो जाएगा, ओके। सेकंड और थर्ड यहाँ पर बता रहा हूँ। थर्ड आपको करना है, अगर आपके स्पीकर ज़्यादा यहाँ पर दिक्कत कर रहे हैं, झनझनाहट कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर फिर दोस्तों मैंने आपको बता दिया बस कि आपको मैकेनिक को दिखाना है। अगर ज़्यादा दिक्कत है स्पीकर वगैरह में, स्पीकर ख़राब वगैरह है तो मैकेनिक को दिखा देना तो सही हो जाएगा। बाकी जो मैंने आपको बताया नॉर्मल है कि आवाज़ कम आ रही है, स्पीकर सही है, तो ये काम आप कर सकते हो जो मैंने आपको बताया है, ओके। तो चलिए बाकी सब्सक्राइब कर लो चैनल को और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और जिसकी प्रॉब्लम सोल्व हो गई है कमेंट करके बता दो और सब्सक्राइब कर लो जल्दी।